भाई लोग अपना बैग उठाओ और निकलो और अपनी जिंदगी जियो। यही है असली जिंदगी। यहाँ आके तुम्हें महसूस होगा कि हम क्या थे और क्या कर सकते हैं। जिंदगी के मजे लो। यहाँ आके सारी टेंशन गायब। ओनली एक ही एम, जस्ट एंजॉय। खत्म। टाटा बाय बाय। मैं तो आ गया, तुम आते रहो।